ये देखिए शॉप पे गया है राजेश, डॉग्स का, स्ट्रीट डॉग का और घर के डॉग्स का खाना लेने आ गया। ढेर सारा खाना लेके बंदा मेरा। ये देखो आ गया सामान, काफी कुछ लेके आए, छोटी छोटी चीजें। बॉल लेके आए विक्टर के लिए। चलो अभी बॉल भी आ गई है, अब तो विक्टर हमारा बेहद खुश हो जाए।